ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਮੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਮਸਜਿਦ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਗਿਰਜੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦਾ ਮੰਦਰ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 130 ਕਰੋੜ ਲੋਕ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦਾ ਮੰਦਰ ਤਾਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ ਬਿੱਲ ਬਣਦੇ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਰੇ ਬਿੱਲ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨ ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਭੁਲੇਖਾ ਕੱਢ ਦਿਓ ਉਹਦੇ ਤਾਂ ਜਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛਾਤੀ 'ਚ ਗੋਲੀਆਂ ਜਾਂ ਟੈਂਕ ਚਲਾਉਣੇ ਪੈਣਗੇ ਤਾਂ ਮੁੜੂ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿੱਲ ਵਾਪਸ ਲਓਗੇ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਣੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕਿਸਾਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੱਦ ਲਓ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਰਹਿ ਜੂ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਆ ਨਾ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਲੀ ਇਕੱਲੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਤੀ ਦੱਸਤੀ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਉਹ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੱਦ ਕੇ ਜੋ ਜੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬਿੱਲ ਬਣਾਓ ਅਤੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿੰਟਰ ਸੈਸ਼ਨ ਵੈਸੇ ਵੀ ਡਿਊ ਆ ਕਦੇ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ 52 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਦੇ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਵੀ ਵਿੰਟਰ ਸੈਸ਼ਨ ਨਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਕੋਵਿਡ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਬਹਾਨੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਦੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪਿਛਲਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੱਲੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ ਭਾਸ਼ਣ ਰੋਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਪਰ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਇੱਕ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਆ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਉਹ ਬੈਠੇ ਆ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਰਨਾਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਢਾਬੇ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹਾ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਢਾਬੇ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਜੰਡਿਆਲਾ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਲੋਕ ਮਿਲ ਗਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੁਆਇੰਟ ਪੰਜਾਬ ਸੀ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ 7 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਥਰੂਮ ਸਾਡੇ ਲਈ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਆ ਕਮਰੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਖੋਲ੍ਹਤੇ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਸਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਮੈਲੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੇ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਸਾਬਣ ਨਾਲ ਧੋ ਕੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਕੋਈ ਲੰਗਰ ਰੋਟੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਹ ਤਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇ 50-50 ਸਾਲ ਦੇ ਦੁਬਾਰਾ ਜੁੜ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਐਂ ਬੈਠੇ ਆ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਆ ਬਿੱਲ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ MSP ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਬਣਾਤੀ ਵੀ ਆਖਰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਿਰੇ ਲੱਗੂ ਇੱਕ ਕਹਿ ਦਾਂਗੇ MSP ਅਮੈਂਡ ਕਰਤੀ ਜੀ ਉਹ ਲਿਖਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜ ਜਾਣਗੇ ਹੁਣ ਤਾਂ 5 ਚੀਜ਼ਾਂ 3 ਬਿੱਲ ਨੇ 2 ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਪਰਾਲੀ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਬਿਜਲੀ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸੋਧ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਰਾਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਇੱਕ ਸੌਖਾ ਕੰਮ ਆ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦ ਕੇ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਹੇਠੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਵੱਈਆ ਜਾਣਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਪਿਊਸ਼ ਗੋਇਲ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਵੀ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਸੀ BJP ਦੇ ਇਹ ਆਪ ਵੀ ਖਜ਼ਾਨਚੀ BJP ਦੇ ਅਤੇ ਅਡਾਨੀ ਅਮਾਨੀ ਜਾਂ 50 ਹੋਰ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮਲਟੀਨੈਸ਼ਨਲ ਕੰਪਨੀਆਂ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਰਿਟੇਲ ਦਾ ਖੁਰਦ ਵਪਾਰ ਜਿਹਨੂੰ ਪ੍ਰਚੂਨ ਦਾ ਵਪਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਸਰਗਨਾ ਤਾਂ ਪਿਊਸ਼ ਗੋਇਲ ਨੇ ਅਤੇ ਪਿਊਸ਼ ਗੋਇਲ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਬਿਠਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹ ਬੈਠਾ ਇਹ ਤਾਂ ਮਿੰਟ ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਅਮਾਨੀ ਅਡਾਨੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ 50 ਬੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਿਰ ਬਣਿਆ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜਾ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਜਿਹੜਾ BJP ਸਭ ਤੋਂ ਅਮੀਰ ਪਾਰਟੀ ਬਣੀ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਫ਼ਤਰ ਬਣੇ ਆ ਉਹ ਇਹੀ ਫੰਡ ਰੇਜ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਿਊਸ਼ ਗੋਇਲ ਹੀ ਆ ਨਾ ਅਤੇ ਜਿਹਨੇ 40,000 ਕਰੋੜ ਇਕੱਲਾ ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ 40,000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਕਰਤਾ ਅਤੇ ਇਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਰੇ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਇੱਥੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ MP ਵੀ ਓਡਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ MP ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸਾਰੇ MPਆਂ ਨੇ ਇਹ ਕਾਲ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਵੀ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦੋ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਇਸ 'ਚ ਹੀ ਆ ਪੁਰਾਣੇ ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਣੀ ਪ੍ਰਨੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਮਨੀਸ਼ ਤਿਵਾੜੀ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇੱਕ ਕੈਬਨਿਟ ਦੇ ਹਿੱਸਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਇਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਵੇਲੇ ਵੀ ਅੰਨਾ ਮੂਵਮੈਂਟ ਚੱਲੀ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਮੰਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ 'ਚ ਕੀ ਗੱਲ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਇਜਲਾਸ ਦੀ ਰਾਜ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਇਹ ਬਿੱਲ ਕਾਨੂੰਨ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈਗਾ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈਗੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇਹ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ MP ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਸਪੀਕਰ ਸੀਗਾ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਜੇ ਗਲੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਉਂਗੇ ਨਾ ਜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਗਲਾ ਦੱਬੋਗੇ ਮੇਰੀ ਸਪੀਚ ਸੁਣ ਲਿਓ ਵੀ ਬਹੁਤ ਤਕਲੀਫ ਆਊਗੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਔਖੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿਸਾਨ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਆਊਗਾ ਮਰਨ ਤੱਕ ਜਾਊਗਾ ਪਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝੀ ਉਦੋਂ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਚਾਰ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਾਲੇ MP ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਗੱਲ ਆ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ 300 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਜਦ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆਊਗੀ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਨੱਕ 'ਚ ਧੂੰਆਂ ਦਮ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਾਤਾ ਜਿਹਨੇ ਸੜਕਾਂ ਰੋਕਤੀਆਂ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਜਿਹੜਾ ਮੋਦੀ ਕਦੇ ਰੁਕੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਚਾਹੇ ਉਹ 370 ਸੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰਨਾ ਸੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਨੋਟਬੰਦੀ ਸੀ ਚਾਹੇ ਉਹ GST ਸੀ ਕੋਈ ਰੋਕ ਸਕਿਆ ਸੀ
एक धरना भी एक दिन आ लग्या सी एन सी आर अड़ाता सी कि ना, तो इस करके ये तो हुण लखां लोग बैठे आ। हुण जदों असीं बोलांगे पार्लीमेंट च जां कोई भी बोलूगा पार्लीमेंट च, हुण उहदा वजन भी होर होएगा, उहदा प्रैशर भी होर होएगा। तो हुण उह जिहड़ा बिल अंबानी अडानी जां 50 इंडस्ट्रीज़ां लई बणिया सी, हुण किसान फार्मरस वो मूहरे जिवें शेर वांगू खड़ा होगा ना, वो फार्मर ऐ खड़ा होगा जब दोबारा हुण ये बिल दोबारा बणनगे। ना हल होर क्यों नहीं गा, हल क्यों नहीं गा, क्योंकि ये बिल तो जिवें जिवें जो कोई भी चीज़ आ धरती चो उगनी आ, ये बिल जिहड़े नवें बणने तो पार्लीमेंट चो बणने, होर तो कितों बणने नहीं। तो ये बिल नाल एक गल तो जुड़ी नहीं हुई, ये तो कलियां फार्मर्स दी गल आपां कर रहे हैं ना, जिहड़ी ये बिल आ जिहड़ा, ये तो बहुत बड़े बिल ने तीनों, इहदे नाल हर चीज़ जुड़ी हुई आ। जे बिल रद्द हुंदे आ तो वो कुदरती गल आ भी इहनू बिलां नू पार्लीमेंट च लिया के इहनू नवें बिल बणाउणा ही पैणा, नहीं तो सारा काम ढांचा रुक जाएगा। जिवें जिहड़े हुण आदेश ने जिस हिसाब नाल मतलब कमेटियां तोड़ियां ए, सारा जिहड़ा APMC एक्ट तोड़िया ए, वो चीज़ां सारियां खत्म हो गईयां ना। हुण वो तो दोबारा तुहानू पार्लीमेंट ही सोध कर सकदी है, पार्लीमेंट ही एक तरीका है, नहीं एक इहनां दी भी रहि जू, इहनां दी भी रहि जूगी, ते किसानां दी तां जित होणी होणी है, चाहे कुछ कर लो। ये तो हुण पता लगूगा कदे धरनियां दा कोई मूँह सिर पता लगदा हुंदा जद बहि जाण। ये तो उही हाल आ भी हुण इत्थे पता नहीं होर MP आउण लग जाणगे, होर पार्टियां दे आउण लग जाणगे, बैठे रहांगे, नहीं असीं उह बैठे हां। ना ना वो देखो वो रखिया ही ये सी, कैप्टन अमरिंदर सिंह तो 4 महीने तो धरने ते उत्थे पंजाब च बैठे सी, वो तो दिल्ली इन्हां नूं दसण आए सी, ये मजाक समझ गए ना। जे ना समझदे उहदा मजाक ते आ दिन ना देखणे पैंदे, जे कैप्टन अमरिंदर सिंह दी गल नूं समझ जांदे इह उदों ही, ते आ अज लखां किसान नूं जिहड़े लोक बेचारे मर रहे आ वो ना मरदे। ते अज मैं देखिया ट्रैफिक नाल वो हालात बणे आ सड़कां दे, बच्चे तकलीफां च रुल रहे आ रात नूं, क्योंकि कोई कंट्रोल ही नहीं पुलिस का, सब एडमिनिस्ट्रेशन का कंट्रोल नहीं। इस वेले कब्जा किसानों का है, किसाने दे किसानों की लठ का डंडे का कब्जा है। तो उस करके दोबारा जे चाहते ने यह दोबारा जिहड़ा हिंदुस्तान पटरी पर आ जाए, नहीं तो 8 का बंद आ, उस बाद होर स्ट्रोंग हो ही जाऊ, होर मर मराउण ते आई जाऊ। आ एक सौखा राह है, ये राह कढ़ लैण ते अपना ये भी खुश, तो किसान भंगड़े पाउंदे जिहड़े आ वापस जाणगे। बहुत धन्यवाद। ये मैंबर पार्लीमेंट ने लुधियाना तो इतने धरने पर पहुंचे हुए परनीत कौर साडे नाल मौजूद है, उन्होंने गलबात करने की कोशिश करते हैं सबका केंद्रीय मंत्री ने। परनीत कौर जी, इस धरने का मकसद की है? इस धरने का मकसद है कि असी किसानां नाल खड़े हैं, सेंटर सरकार नूं जरा जाग जाना चाहिए। पहले तो 3 महीने पंजाब च रहा, हुण जद उन्हां दे दरवाजे ते आ गए ने किसान, और सारा देश उठ पिया उन्हां दी सपोर्ट च, हुण इन्हां नूं लोकतंत्र दी आवाज़ सुन के अपने बिल रिपील करने चाहिए है, पार्लीमेंट सैशन कॉल करना चाहिए स्पेशल, और उहदे विच एक किसानां नाल गलबात करके उन्हां दे हक दे जिहड़े बिल ने वह पास करने चाहिए ने। प्रदीप कौर जी, मैं मिस्टर बिट्टू नूं भी यह सवाल किया सीगा, जो ये बिलों वेले राज्यसभा च होया फिर भी तुहानूं उम्मीद जापदी है कि पार्लीमेंट के जरिए ही इन्हां दा हल है? देखो जिनी विरोधता हुई उदों भी इन्हां नूं गल नहीं समझ आई, हुण जब पंजाब की देश का किसान उठ के इन्हां दे दरवाजे ते आया, हुण तां इन्हां नूं समझ आनी चाहिए है, और उस तरीके दे नाल इन्हां नूं बिल नवे लियाने चाहिए ने। परनीत कौर जी, जिस तरीके नाल इह लड़ाई सारी तुहाडे परिवार वल भी मोड़न की कोशिश हुई है, जिस तरीके नाल तुसीं भी किया कि कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी किया भी मैं ED-UD तो नहीं डरदा गा, लगता नहीं गा मूवमेंट नूं डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है पंजाब दीआं पोलीटिकल धिरां वल्लों? मैं सारा दा सवाल कर रहा इकट्ठा तुहानूं। देखो कोई पोलीटिकल धिर इस मूवमेंट नूं नहीं डाइवर्ट कर सकती, ये असलियत है, ये किसानां दा अंदोलन है, और किसान हटन वाले नहीं और असी हटन वाले नहीं उन्हां दे सपोर्ट दे विच्चों, सो ये कोई गल्लां डाइवर्ट करन दी कोई मायने नहीं रखदियां। ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਵੈਂਡੇਟਾ ED ਵਾਲਾ ਮਾਮਲਾ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਵੈਂਡੇਟਾ ਮੰਨਦੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਤੇ ਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ, ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਧਰਨੇ ਤੇ ਬੈਠੋ ਇੱਥੇ? ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਸਿੰਬੋਲਿਕ ਧਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਵਕਤ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਲੋੜ ਪਊਗੀ ਅਸੀਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ। ਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਬਕਾ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ,
जो योजे मामले आते हैं दौर वेले अन्ना हजारे की मूवमेंट भी आई है, वो सारी देखी है मूवमेंट, वो योजे की मूवमेंट्स होंगी, सरकार के योजा मंथन करती है। मैं सरकार का उस न वो नजरिया भी जानना चाहता जो तुम सरकार बैठते सी। देखो वो अंदोलन पोलिटिकली बैक्ट सीगा, ये अंदोलन होर किस्म का, ये किसानों का अपना अंदोलन है जेदे नाल असी खड़े हैं, पिछों खड़े हैं, ये पोलिटिकल अंदोलन कोई नहीं। और ये बहुत वड्डा अंदोलन है क्योंकि किसान 70% जेड़ी साड़ी आबादी है किसानी हैगी है, इन्हां नू ये क्योंकि लोकतंत्र सिस्टम है ये समझ के ये अंदोलन देखना चाहिए, ना कोई ये कोई पोलिटिकल रंग देना चाहिए। बहुत धन्यवाद परनीत कौर जी, साबका केंद्रीय मंत्री परनीत कौर मैंबर पार्लीमेंट वो साडे मौजूद सके। गुरजीत ओजला साडे मौजूद है अमृतसर तो मैंबर पार्लीमेंट। गुरजीत ओजला तुसी इस तो पहला भी खेती सैक्टर की गलबात करते रहे हो, मैं अमृतसर भी जो तुहाडे कोल कई बार गया उदों भी तुसी ये गलबात की है, जो तुसी पार्लीमेंट में खड़े सीगे उदों तुहानू सारी समझ आ चुकी सी बाद पता लगा जो किसानों ने विद्रोह किया? नहीं नहीं नहीं, असीं देखो पार्लीमेंट विरोध किया, असीं डट के अंदर भी किया, रजिस्टर्ड भी आ रोड साड़ी स्पीच तुसी देख सकते कढ़ के बिट्टू जी मेरी अमर सिंह जिन्ना जिन्ना सानू टाइम मिलिया पार्लीमेंट के बाहर असी विरोध किया, साडा राज्यसभा मैंबर जिहड़े आ उह सस्पेंड होए, उन्हें सस्पेंड होयां दे करके असी उत्थे भी विरोध किया, असी पुलिस दे नाल साडियां झड़पां होईयां, ये चीज़ां असी डे वन तो लगे हाँ, पर असी जिहड़ा ये नरोल सी ये क्योंकि जे कल्ला कांग्रेस के बैनर के हेठ हुंदा जां कांग्रेस पार्टी करदी इहनां कहिणा सी ये राजनीति हो रही है। अज जथेबंदियां नरोल जिहड़ियां 30 आ के उहनां नाल रजिस्टर्ड जथेबंदियां ने वो गल करदियां, उहनां नूं समझ नहीं आउंदी वो कौन ने, वो किसान है कि वो कांग्रेस पार्टी के मतलब अहुदेदार ने, यही चीज़ इहनूं डिवर्ट करना चाहुंदे सी। असी इस गल तो अपने आप नूं पछाण रख्या भी नहीं असी तुहाडे नाल हां क्योंकि तुसीं सानूं चुण के भेज दे जे, मेरे चार रूरल हलके ने, हर कोई MP यह जगह नरोल शहर के हल्के चो, पर शहर के भी 50% रुजगार जो सीधे तो असिधे तौर पर किसानी जुड़िया है। अजो किसान उठ के पहले पंजाब धरना दिता है, अजो बाहर आ गया, हूँ दिल्ली भी इन्होंने बिठाया, नहीं तो उन्हें रोकना नहीं, तो दिल्ली आना चाहता जंतर मंत्र से, इन्होंने इजाजत नहीं दी रामलीला मैदान की, हूँ उत्थे बह गया कहिंदा चंगा फिर इत्थे बह जाने, हूँ उन्होंने कहिंदे अंदर आ जा। ये जी मूवमेंट सारी चलती पी ए पोलीटल पार्टियां रोल के विचाले सवाल आ, जिमें तुम हूँ कहता कि जो सरकार कहें कि कांग्रेस पार्टी इस अंदोलन के पिछे खड़ी हुई है, हूँ तुम भी कह रहे हो कि असी अगे नहीं खड़े गए पिछे पिछे जरूर खड़े हैं, पर सवाल यह ओजला जी जिस तरीके पोलीटल पार्टियां पासे कर दिता किसानों ने, ये पोलिटिक्स के लिए चंगा संकेत है ज नहीं? देखो गल ये है राजनीति इस अगे कि होनी आ जो पंजाब मुड़नगे उन्हों का डेमोक्रेटिक हक आ लोकतंत्र के उन्होंने संविधान ने दिता असी नहीं दिता, राजनीति तुम भी कर सकते जो मर्जी पार्टी रजिस्टर करके अपनी राजनीति कर सकता ये की फर्क है, वो कर जम जम कर असं उन्होंने वेलकम करते हैं, राजनीति की कोई दिक्कत नहीं गी, पर जोड़े कानून ने जे लोग रहनगे तो राजनीति करोगे ना, जो लोग ही नहीं रहे तो राजनीति कि करनी जी, ये राजनीति रोई जाते अपने रोजी रोटी रोन रहे हैं, असी लोग पिछे इस करके हैं भी इन्होंने जे असी अगे अगे लगे लगे होंगे असी रैलियां की होंगे इन्हें कहना सी ये लोग इन्हों तोल दे रहे हैं, पर अज अज 30 जथेबंदियां ने रजिस्टर्ड जथेबंदियां ने, इन्होंने नहीं पता उन्होंने करीब हर बंदे के 50-50 परचे होने कि पार्टी है जो उन्हें विरोध नहीं करते जो किसान के विरुद्ध आता है, हर पार्टी के अगेंस्ट विरोध करते चाहे UPA सरकार हो NDA की हो, किसानी हकों लई लड़दे, इन्हों नूं इह नहीं समझ आउंदी भी अज कौन गल कर रहा मतलब किसान कर रहा कि साडा वर्कर कर रहा, हाँ जो है ही असं उतों चुने हैं साढ़े अज भी साढ़े जोड़े सानू सपोर्ट करते हैं सरपंच ने ब्लाक समिति मैंबर वो भी आके बैठे ने क्योंकि उन्हों का धंधा खेती है, वो की करन वो अजे वो अजे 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 स्टैक करके बंद करके घर घर बंद हो जाए भी साड़ी जमीन लुट के लै जाओ साडा अन्न भंडार लुट के लै जाओ, संघी ढांचा इन्हों इन्ह स्टेटा का खत्म कर छड़िया, तो लगता कि हम सियासत बदल जूगी इस अंदोलन तो बाद? देखो देखो वो देखो लोगों के हाथ हों बदले जी सदके बदले जो लोग फैसला देने असी लोग सहमत हैं सानू वो कोई चिंता नहीं गी, वो जो राजनीति कर जावे पंजाब उदो गल करांगे असीं राजनीति दी हुण संघर्ष दी। बहुत धन्यवाद गुरजीत ओजला साडे नाल सीगे, मनीष तवाड़ी हरा तो समझण दी कोशिश करदे आ, सर एक मिनट थोड़ा जिहा साइड दे दोगे, अमर सिंह जी है मैंबर पार्लीमेंट इन्हां नूं वी गलबात करन दी कोशिश करांगे। मनीष तवाड़ी जी तुसीं सरकारां च भी रहे हो, मैं परनीत कौर होरां नूं वी इह सवाल कीता सीगा, सरकार इन्हां मौक्यां ते किहो जिहा सोचदी है जदों इहो जिहे अंदोलन हुंदे आ, क्योंकि मैं इस अंदोलन का कंपैरिजन नहीं कर रहा, अन्ना हजारे अंदोलन असी मूवमेंट कवर की है, रामदेव दा एजिटेशन असी वो सारा कवर किया, उस मूवमेंट तो तुसी इसनूं वखरा किवें मानते हो? देखो वो तो RSS बैक्ड मूवमेंट सीगी, चाहे अन्ना हजारे की मूवमेंट होवे चाहे रामदेव की होवे, उहदे पिछों तां समर्थन जिहड़ा सीगा राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ का सीगा, इत्थों क्या कहिंदे ने इस मूवमेंट नूं समर्थन किसानां दे परिवारां दा है, उहनां दीआं क्या कहिंदे मातावां भैणां दा हैगा जिहड़ी उहनां नूं क्या कहिंदे रोटियां बना के उत्थों भेज रहियां ने,
इसलिए जो मूवमेंट है खत्म नहीं होने वाला है। किसान या तो क्या कहने खूंडा चकता नहीं है, जब खूंडा चक लेंदा है फिर गल सिरे ला दिंदा है। इन्हों समझ जाना चाहिए है कि हिंदुस्तान की किसानी जो 65% इस मुल्क की जनसंख्या हैगी है वो पेचा पाना इस सरकार को महंगा पवेगा। मनीष तिवाड़ी जी, मैं तुहानू यह सवाल कर रहा सीगा, सरकारां इन्हां मूवमेंट्स दे दौरान किस तरीके नाल बिहेव करदियां, किस तरीके नाल सोचदियां, क्योंकि जदों हुण किसान जथेबंदियां अंदर सीधे सीधे तौर पर कह रही हैं कि प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, रक्षा मंत्री, ये तीन चेहरे उन्हों लगते हैं कि इस मूवमेंट की समस्या का हल कढ सकते हैं, तुहानू की लगता? देखो इदां है कि अजे तक तो सरकार किसानां नूं घसाउण की कोशिश कर रही है, अजे तां वो समां पा रहे ने कि किस तरह के कहने ने मूवमेंट पीटर आउट हो जाए, इनू जिन्ना असी समा पा लीए उन्होंने गलबात चला रखीए, पर वो समझते नहीं है ये जेड़े किसान इत्थे बैठे ने वो करोड़ों करोड़ों किसानों की नुमाइंदगी कर रहे हैं ने। एक जेड़े कानून ने एक किसान विरोधी ने, किसानों की रोजी रोटी के उपर हथौड़ा लैके वार है, ये चीज़ हर किसान के दिल दे विच हुण घर कर गई हैगी है, और ये जब तक कानून वापस नहीं होने हैगे गल निबड़नी नहीं हैगी। एक चीज़ सानू होर भी मननी पवेगी मनीष तिवाड़ी जी, खेती सैक्टर का जिस तरीके का हाल है, ये खेती कानूनों तो बाद भी इन्हां दे रद्द होने तो बाद भी उस समस्या का हल नहीं निकलन वाला, उस लई की करना चाहिए? वह जुदी बहस है, वह बड़ी लंबी बहस हैगी है, उस ते मैं कहना कई लेख लिखे ने, मैं थोड़ा भेज दूंगा तुसी आराम नाल पढ़ना। नहीं मैं बिल्कुल तुहाडे लेखों बारे जानकारी है मनीष तिवाड़ी, तुसी अक्सर उन्हां ते लिखते रहने हो, तुसी अनाउंस बारे भी लिखते रहने हो, चिंतित रहने हो। मैं कहना है कि लंबी बहस का विषय है, थोड़ी गल ठीक है, किसानी दे विच समस्या है, पर हुण उस समस्या नूं हल करन दा तरीका एक कानून नहीं है। चलो बहुत धन्यवाद मनीष तिवाड़ी साढ़े नाल सीगे। अमर सिंह जी साढ़े नाल हैगे आ फतेहगढ़ साहब तो, इतों लोग भी बड़े इतने पहुँचे हुए जिन्होंने असीं गलबात की है। अमर सिंह जी, इस मूवमेंट का कोई हल तुहानू नज़र आ रहा? देखो हल तो केंद्र सरकार और मोदी साहब ने करना, उन्होंने और करना चाहिए। असी अज इत्थे पंजाब दे MP जिहड़े हैं, असी हर MP 15-15, 18-18 लाख वोटरां नूं रिप्रजेंट करदा, तो तुसीं अंदाजा ला लो कि अज सारा पंजाब इत्थे रिप्रजेंटेटिव पहुँचे आ। असी ये गल कहण आए हाँ कि असी शुरू तो किसानां दे नाल आ, हुण भी आ, किसानां दे बंद दा भी समर्थन करदे हाँ, और असी ये भी कहने कि काले कानून वापिस लो, वापिस लै के किसानां दी सहमति नाल MSP पक्की देण दा एक नवा कानून बनाओ। नहीं कला MSP तक सीमित रख के मैं लगता आप इस अंदोलन छोटा नहीं कर रहे? नहीं वो सारा कुछ हैगा, MSP तो ना हैगा, MSP का कोई मतलब नहीं अगर सरकारी प्रोक्योरमेंट नहीं होगी, और अगर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा तद भी वह सरकारी खरीद का कोई मतलब नहीं है। वो तो एक पैकेज होंदा हैगा, वो तो क्योंकि MSP एक वर्ड बहुत पॉपुलर है, क्योंकि 165 तो चल रहा हैगा, इस करके गल होंदी है, पर उसका मतलब ये नहीं है कि MSP सिंगुलर इशू, वो सारे इशू वो जुड़े हुए है। मसला पूंजीपतियां का भी है, मसला जमाखोरी का भी है, उन्होंने इशू तो छोटा समझ दो? अरे वो तो इन्होंने तीन कानून बनाए किमें आ, तुसी देखो जेड़ा एसेंशियल कमोडिटी है, हुण कोई एसेंशियल कमोडिटी कंट्री च नहीं बचिया, नो एसेंशियल कमोडिटी। स्टॉक लिमिट खत्म करती, कादे लई खत्म कीती आ, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर रहे हैं कि वड्डे वड्डे तुसी किसानां नूं जोड़ के और तुसी लै लो और तुसी देखो कि की कर रहे हैं, और सरकारी मंडी खत्म करके प्राइवेट मंडियां, और उन्होंने कोई टैक्स नहीं आ, 164 रुपये एक क्विंटल ते कणक ते कंपनियां नूं फायदा टैक्स छड़ता, ते कर की रहे आ कि तुसी खरीदो 10-20 रुपये जितना उत्ते थले करके, स्टॉक लिमिट कोई गल नहीं आ, और जमीना वड़िया वड़िया कॉन्ट्रैक्ट ते लो और अपना इंटरनेशनल बाजार च जाओ और एग्रीकल्चर धंधे ते तुसी कब्जा करो, ये आ इन्हां नूं। तुहानू उम्मीद जापदी है कि समस्या का हल निकल सकता है, क्योंकि इस वक्त सानू सियासत नू पासे रख के इस लोक रोह नू समझन की जरूरत हैगी है। तुहाडे वर्गे कुछ लोग है जिहड़े होर सीनियर जिहड़े तुहाडे पार्टी के मैंबर जां होर पार्टियां दे नुमाइंदे आ, लगता नहीं इकट्ठे हो के गलबात निबेड़ी जाए? असी तां पंजाब दे सारे MP असी इत्थे 10 दिन रहे इकट्ठे, असी सारे मिनिस्टर नूं मिले और ये क्या पार्लीमेंट्स दा जिहड़ियां गल्लां कहणियां सी कहीआं ही, बाद च मिले और क्या कि इस मसले दा हल करो, ये बहुत सीरियस मसला है, पंजाब बॉर्डर स्टेट है, किसान बहुत सेंसिटिव है,
और तुसी ना काम करो कानून वापस ले लो ओदे बजारे बजाए कानून वापस लैण दे पंजाब दीआं ट्रेनां बंद करतीआं पंजाब दा जिहड़े पैसे जांदे आरडीएफ और दूसरे तीसरे वह बंद करते जीएसटी देना बंद करता ये तो उल्टा काम करते हैं इलाके के लोग फोन करते फतेहगढ़ साहब वाले वो तो कहिंदे आ जाओ उत्थे बैठो मैं कल गया सी और मैं लोग कहिंदे हजारा नहीं लखा लोग बैठे आ कल मैं सिंगू बॉर्डर ते क्या हजारा नहीं लखा लोग बैठे आ और अपना राशन पानी सारा कुछ लेके आए आ बीवी बच्चों नाल लेके आए आ बजुर्ग ने नौजवान ने सब लोग बैठे ने और लोकल इन्नी सपोर्ट आ मैं तो हैरान हो गया लोगों ने वॉशिंग मशीन बाहर रख दी कि अपने कपड़े धोवो कमरे खोलते कि इतने आके सौ जो वाशरूम दे रहे लोगों और ये कही जा रहे कि नहीं ये तो कांग्रेस कराई जा रही है कोई देखने तैयार नहीं है उत्थे जाके देखे तो पता लगेगा इन्हों बहुत धन्यवाद अमर सिंह ये मैंबर पार्लीमेंट ने पहली बार मैंबर पार्लीमेंट बने फतेहगढ़ साहब जिहड़ा राखवा हलका है उत्थों ये मैंबर पार्लीमेंट चुने गए है इन्होंने असं गलबात करने की कोशिश की समझ फतेहगढ़ साहब मैं उस इलाके भी चंगी तरह समझदा क्योंकि उस इलाके दा इत्थे प्रभाव भी बड़ा ज़्यादा सानू दिखाई दे रहा होर जिहड़े आगू हैगे उन्हां नाल भी गलबात करन दी कोशिश करांगे इस तो पहलां असीं रवनीत बिट्टू होरां नाल भी गलबात करन दी कोशिश कीती है होर भी इत्थे आगू बैठे आ कांग्रेस दे ये रोज़ धरना जा रही है तस्वीरां तुसीं देख सकते हो हालांकि इहो जिहे प्रोटेस्ट उत्थे जा के नहीं कर सकदे सिंगू बॉर्डर ते इत्थे असी कोशिश करांगे होर आगू नाल भी गलबात करन दी तुसी लगातार ये लाइव कवरेज देख रहे हो कांग्रेस दे मैंबर पार्लीमेंट वल्लों दावा है कि होर इत्थे आगू भी आ रहे हैं तो असी उन्हां नाल भी गलबात करन दी कोशिश करांगे तस्वीरां तुसी लगातार देख रहे हो कि इन्हां दी मंग है कि विंटर सैशन जल्दी सद्या जाए पार्लीमेंट सैशन जल्दी सद्या जाए ये सारा लिखा रिपेल फॉर्म लाओ सुनाओ काला कानून वापस लो किसानों की मांगों को पूरा करो किसान एकता जिंदाबाद रोस धरना ये सारे इन्होंने बैनर इतने लाए हुए हैं तो असं इन तो समझ की कोशिश कर रहे हैं तो पर इन्ह आगुआ ने यह गल मान ली है कि सियासत नू एंटर नहीं कर दिता जा रहा सियासी धिरां नू उत्थे एंटर नहीं कर दिता जा रहा के टी एस तुलसी इस वक्त साडे नाल मौजूद हैगे आ उन्हां तों ही समझण की कोशिश करते हैं बहुत ही इन्हां दा लंबा तजर्बा तुलसी साहब का तुलसी साहब इस मूवमेंट का कोई हल निकलता तुसीं देख पा रहे हो मैं एक सियासी धिर वजों तुहानूं सवाल नहीं कर रहा मैं एक तजर्बेकार आगू के तौर पर तुहानूं सवाल कर रहा एक तजर्बेकार कानूनदान होने के नाते तुहानूं सवाल कर रहा देखो जी कानून ये संविधान के खिलाफ है क्योंकि संविधान दे जे तीन लिस्ट टू लिस्ट थ्री जिहड़ी स्टेट लिस्ट है उस दे विच एग्रीकल्चर नंबर एक दे उत्ते है एग्रीकल्चर दे उत्ते कनकरंट लिस्ट नहीं एग्रीकल्चर ना ही एग्रीकल्चर यूनियन लिस्ट विच है कोई भी जो असी कही है कि भी पार्लीमेंट नू हक मिल जाता ये बिल्कुल साफ है नज़र आता कि पार्लीमेंट कानून बनाने दे लायक नहीं है कानून नहीं बना सकती क्योंकि लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस नहीं है लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस अगर नहीं है तो ये कानून आज गया या कल गया ये कानून तो रह नहीं सकता पर सवाल यह है कि यह कानून रद्द हो जाएगा दूजा ले आएंगे तीजा ले आएंगे तो इस करके सरकार दे नाल बैठ के जब तक फैसला नहीं होता कि भाई तुसी पार्लीमेंट नूं बुलाओ किहड़ा बिल पेश करना वो सानूं दिखाओ उस बिल नूं पास तुसी कराओगे ये तुहाडी जिम्मेवारी है ये नहीं कि भाई मेजोरिटेरियन मेजोरिटी है दोनों हुण तां सदना ते धोखा कर लैणगे ये हज़ार बंदे ना धोखा कर सकते है दस हज़ार ना कर सकते है लख ना कर सकते है ये पंजाह करोड़ किसानों दे नाल धोखा नहीं कर सकते मैं राज्यसभा दे विच जो कुछ होया सी मैं उस पिछोकड़ वाल भी जाना चाहुंदा मैं डायर कब्रैन नाल गलबात कर रहा सीगा सिंगू बॉर्डर ते आए सीगे दो दिन पहला वो कहिंदे मैं बेल दीआं कापीआं उत्थे नहीं पाड़ीआं गईआं वो कहिंदे भी ये एक प्रोपेगेट किया जा रहा है
कि बिल दियां कापियां मैं पाड़ियां ते जिस तरीके ना उत्थे कहिंदे नंबर नहीं हैगे सीगे वोटिंग नहीं होण दित्ती गई जिहड़ा तुहानी मत नाल इह सारा कुछ कीता गया तुसीं इस नूं किस तरीके नाल समझदे उत्थे की कुछ होया सीगा? पहली वारी इल्जाम लग रहा है कि जो पार्लीमेंट दे रिकॉर्डिंग हुंदी है प्रोसीडिंग्स दी उन्होंने टैंपर किया गया ये कहा जाता कि उन्होंने टैंपर किया गया क्योंकि जिस वक्त पहले डिवीजन मंगी तो डिप्टी स्पीकर डिप्टी चेयरमैन ने यह कहा कि अपनी सीट पर जाके डिमांड करो तो मैं तुम्हें दूंगा डिवीजन जड़े सीटों के उत्ते सी उन्हों भी 12-13 बंद ने साइमल्टेनियसली इकट्ठे ये किया कि डिवीजन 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 हुण की है असी तो कन्नी सुनिया पर 2 मिनट की जिहड़ी प्रोसीडिंग है वो म्यूट कर दी गई है 2 मिंट की जिम्मेवार ना तुसी गल कह रहे हो तुसी साहब कि 2 मिनट की प्रोसीडिंग म्यूट कर दी गई ना म्यूट कर दी गई 2 मिनट है 2.25 मिनट है 1.5 मिनट है ये बारे मैं नहीं जानता पर प्रोसीडिंग जी है क्रूशल टाइम के उत्ते म्यूट कर दी गई फिर अनम्यूट कर दी गई उतों की साबित होंदा उस वक्त जो साड़ी असैसमेंट है उस वक्त इन्हों की मेजोरिटी उत्थे नहीं सी ये हुण जो मर्जी कहन ते इस करके इन्होंने वॉइस वोट ते ही कराना सी तुसी कह रहे हो वॉइस वोट ते इन्होंने करवाया डिवीजन तुहाडी उहदी डिमांड नहीं मंगी गई ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਨੰਬਰਸ ਲੱਗਦੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਾਸੇ ਸੀਗੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੋਊਗਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਲੈਰਿਟੀ ਹੋਊਗੀ ਵੀ ਇਹ ਨੰਬਰਸ ਪਾਸੇ ਸੀ ਉਸਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹ ਬਿੱਲ ਰਾਜ ਸਭਾ 'ਚ ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਦੇਖੋ ਉੱਥੇ ਕੌਣ ਬੈਠਾ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਬੈਠਿਆ ਮੈਂ 10 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ 50 ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਬਈ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਸੀ ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਕੰਪਲੀਟ ਫੁਟੇਜ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਕਾਊਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਣਾ ਦੇਣ ਕਮਿਸ਼ਨ अपनी जॉइंट पार्टी जॉइंट कमेटी बना दें लोकसभा राज्यसभा दी और JPC बना दें उस ते फैसला हो जाऊगा पता लग जाऊगा रिटायर्ड जज की इंक्वायरी कर दें सुप्रीम कोर्ट जज की इंक्वायरी कर दें चीफ जस्टिस की इंक्वायरी ऑर्डर कर दें ये साबित हो जाऊगा कि जान बुझ के धोखा किया गया डिवीजन नहीं करन दित्ती और उन्होंने डिप्टी चेयरमैन तो हमेशा उधर ही देखी जाता पार्लीमेंट मिनिस्टर वाल उधर ही देखी जाता फिर वो आ जाता उन्होंने इशारा करके बुला लेंदा फिर जिस तरह वो कहता उस तरह वो करी जाते कठपुतली की तरह तो करते हैं। मैं एक चीज होर जानना चाहता तुलसी साहब इसका हल जिवें तुसी डिमांड कर रहे हो कि पार्लीमेंट का सैशन सुत्या जाए इहदा हल पार्लीमेंट का सैशन है इहदा हल कानूनी तौर पर आ लीगली क्योंकि तोमर साहब ने लाइटर मोड के किसानों यह भी गल उ कह दी सी जो बकोल वकील प्रेम सिंह पंगू सानू दस रहे जा सड़क पर बैठन पर ही हल निकलेगा 3 मैं सवाल तुहाडे अगे रखे है तुलसी साहब ये गल जी है किसी ने तुहाडी गल सुननी नहीं जब तक तुसी सड़क पर बैठोगे नहीं इत्थे इन्हां दी बड़ी डीप कमिटमेंट लगती है जिन्हों भी इन्होंने सारा कुछ दिता है सारा एग्रीकल्चर का राइट दिता है जोड़े कारपोरेट्स दो है ने अगर कल वो ये कह दें कि सानू हिंदुस्तान के किसान तो कोई नहीं चाहिए अनाज असी अनाज बाहरों इंपोर्ट कर लिया इतने आपे कीमत गिर जूगी ना ऑलरेडी ये वायबल ट्रेड नहीं वायबल सिचुएशन नहीं है वायबल इंप्लॉयमेंट नहीं है एग्रीकल्चर क्योंकि ये धोखे का सौदा है घट नुकसान का सौदा है तो नुकसान करके वो फिर भी चली जाते हैं इस वक्त अगर MSP नहीं होंगी तो ग्रीन रेवोल्यूशन भी ना आता फिर असं PL 480 वक्त मंगते जाके बाहरों ये कोई लोंग फार साइटेड एटीट्यूड नहीं है सरकार का सरकार दी की मजबूरी है की मजबूरी नहीं है सानू नहीं पता कोर्ट से इस मामले में कोई सुयो मोटो ले सकती है
नहीं कोर्ट्स जिस वे कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी डिसाइड करनी होंगी है ना उस वक्त अदालतों के टाइम बड़ा लगता है, 5 साल 7 साल 10 साल जे अगर लग जाए अदालत में तो उन्नी देर में किस तरह किसान का भी ढिड किस तरह भरूगा, ये फैसला जल्दी चाहिए। नहीं हूँ एक ही चर्चा चलती पी है उत्थे सत्थां विच भी चलती पी है तुहाडे सियासी हल्कियां विच भी चलती पी है तो आम लोग है जिहड़े बुद्धिजीवी वर्ग है उन्हां विच भी चर्चा चलती पी है कि कोर्ट्स के जरिए यह सड़कां वकेट कराइया जा सकदियां। करा लैन जरूर कराइया जा सकदियां, गोली चला दो तरथली पै जूगी, लोग छड़ देंगे, कट जिन्ना खून बहना रवा लो, ये कोई दुश्मन तो नहीं है, किसान पाकिस्तानी तो नहीं है, आतंकवादी तो नहीं है, किसान नागरिक है हिंदुस्तान का, उसे तो गोली चलाएंगे, उन्होंने जेल च बंद कर दो। इस मौके मैं सियासतदानों तो पूछ लिया भी जिस तरीके दे नाल एक सड़कों के उत्ते पे ने बेचारे बुढ़े बुढ़िया वो तुम समझते हो कि भी वो बड़ी खुशी नाल उत्ते पे ने कि अदालत तो खाली करा लोगे, करा लो खाली, जेल इस तो चंगी है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तुहानू फिलहाल कोई हल जापता नहीं? मैनू नहीं हल जापता। चलो बहुत धन्यवाद तुलसी साहब। तुलसी साहब इतने धरने पर बैठे है, KTS तुलसी कानून के तौर पर भी सानू दस सकते हैं तो सियासी तौर पर भी दस सकते हैं। असी हर मैंबर पार्लीमेंट तो यह सवाल लैन की कोशिश की, समझ की कोशिश की कि उन्होंने इस अंदोलन का राह की नज़र आ रहा। वजह बिल्कुल साफ है कि लोग परेशान है, सरकार किनिया परेशान है, सरकार कि मंथन कर दियाँ पी, बहुत सारे सवाल है। तुसी भी उन्होंने सवालों के जवाब लभदे पे हो कि दिल्ली च ये अंदोलन कदों खत्म होगा, की हल निकलेगा। असी उन्होंने सवालों के जवाब लभन की कोशिश करते पे हैं, किहड़ी धिर है जिहड़ी आपकी मंग है जिहड़ी वह मनवा सकेगी, किहड़ी धिर है जिहड़ी वह आपकी मंग ते पिछे हटन नूं तैयार बैठी है। ये सवाल इहो जिहा जिन्हां दा जवाब है पता नहीं कदों मिलेगा, पर उम्मीद कर सकते हैं कि इन्हां दा जवाब सानूं जल्दी मिलेगा। तो ये प्रोटेस्ट हैगे, प्रोटेस्ट उत्थे नहीं हो रहे गए, जंतर मंत्र ते हो रहे हैं, तो इन प्रोटेस्ट के विचाले सियासत नूं पासे रख के कोई संघर्ष का जिहड़ा अंजाम है, संघर्ष का हल है, असी उसका इंतजार कर रहे हैं। तुसीं लाइव कवरेज अस पंजाबी ते देख रहे हो इस वक्त, अगे कोई अपडेट आऊगी असी हर धिर का पक्ष है जिहड़ा जानने की कोशिश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि तुहाडे कोल सटीक जानकारी पहुँचे। तो पार्लीमेंट सैशन जिहड़ी सदन की गल की जा रही है कि उहदे विच डिले तो नहीं किया जाऊगा, ये सारिया चीज़ा जिहड़ियां सानू समझनियां पैणगियां। ये जिहड़ा एक बैनर लग्या पंजाब हरियाणा एकता जिंदाबाद, कितें इहनूं पंजाब हरियाणा तक सीमित करके तो नहीं देखा जाना चाहिए गा, बहुत सारे सवाल है इन्हां बैनरों के भी लिखे हुए हैं, सानू इन्हां सवालों नूं भी पढ़ना पऊगा। जे इन्हां सवालों नूं असीं अज ना पढ़िया तो सानू समझ नहीं आऊगी यह सियासत की चाहती है। पर इस किसान अंदोलन ने सियासत नूं दस दिता कि तुसीं मनफी हो, तो यह गल पक्की है कि जो इस तो बाद इस अंदोलन तो बाद अगली सियासत शुरू होगी तो वह सियासत का चेहरा मोहरा बदल जूगा। वो बुद्धिजीवी वर्ग है जिहड़ा जिस तरीके सोचता, जिहड़े साहित्यकार है जिस तरीके लिखते हैं, जिहड़े फिल्मां बनाउण वाले आ जां कलाकार आ गाउण वाले आ, उन्हां सारिआं दा सोचण दा नज़रिया बदल जाऊगा, कलमां जिहड़ियां वो होर तरह नाल लिखना शुरू कर देणगियां। तो मैं एक गल होर भी कहना चाहुंदा कि मीडिया और उसनों भी सोचना पऊगा कि असी हुण कवरेज किस ढंग नाल करनी है। तो ये सारे थम्मां ते भी सवाल है, तो सारे वर्ग ते भी सवाल है। तो किसान अंदोलन ने दस दिता है कि ये धर्म तो पासे अंदोलन है, तो ये धर्म तो पासे जो अंदोलन होंदा, जो ढिड दा अंदोलन होंदा, पेट दा अंदोलन होंदा, तो उदों ये सारे सवाल उठते हैं। इन्हां सवालों का जवाब भविख की गोद विच है, इन्हां सारे सवालों का जवाब जदों असी इन्हां अंदोलनों नूं देखते हैं, पढ़ते हैं, वाचते हैं, इन्हां ते खोज करते हैं, सानूं समझ आऊगा कि अंदोलन उदों किवें सीगा। अज सियासतदानां नूं समझ आ गया कि इन्हां नूं अंदोलन वाली थां ते कोई जान नहीं दऊगा। जस पंजाबी तुसीं देख रहे हो, कवरेज फिर तुहानूं दिखावांगे जो कोई होर साढ़े कोल जानकारी होगी, होर खबर होगी। बिना गल तो असी तुहाडा वक्त है जिहड़ा वह नहीं लवांगे, वक्त उदों ही लवांगे जो साढ़े कोल खबर होगी। बहुत धन्यवाद।